There we go, Hershey. Yeah, now I'm okay. Yeah. All right. Well, namaste, everybody. Good morning. So let's start the week with the Ved mantra, which is first time it appeared in Rig Veda. And then you will see that in the other Vedas also. And it's commonly known as a Gayatri mantra. So we'll be using this book, which is called the Ved Panchashadi. So they are Panchashadi, Panch and Dash. That means 50. Okay, 50 mantras Guruji has translated in a very simple poetry. So if you don't have a book, don't worry, just listen to me. And next time you come to the ashram, you can always get this book. I got plenty of copies. So let's do. And so today we'll start the class with the mantra number one. And after studying the Bhagavad Purana, a couple of chapters of that, we'll move, end the class with the second mantra. And next week we'll third and the fourth mantra. That's how we'll go. Okay. So mantra number one, Gayatri mantra. And it's by Rishi Vishwamitra. So you will see that Rig Veda also, Yajur Veda also. In two Vedas, it comes up. Om Bhur Bhavasvah Tat Savitra Vare Nayam Bhargo Devasya Dhimahe Diyo Yonaha. Translation of this. वह परब्रह्म भगवान ओम इस पृथ्वी में अंतरिक्ष में और उससे भी आगे स्व जहां कुछ भी नहीं सर्वत्र व्याप्त है. वह भगवान प्रकाश स्वरूप है. सो व्हाट इज द फॉर्म ऑफ गॉड? प्रकाश, लाइट. उसकी उपमा कहीं नहीं. उस भगवान के दिव्य प्रकाश का हम ध्यान करें. इस ध्यान से हमारी बुद्धि में प्रतिभा का विकास होगा. तीन वृति जान लो वे हैं भूभुआस्वा तीनों लोक दिखलाती जहां प्रकाश अथा भूलोक तो है यही जहां हमारा वास भुवा तो अंतरिक्ष है स्वा पार आकाश सब में ब्रह्म व्याप्त है सब जहां महाप्रकाश निरखे उस प्रकाश को जन युक्त जो खास सदा निरख प्रकाश वह बुद्धि निर्मल होए उस बुद्धि को पाएगा है रितंभरा जोए गायत्री में सब वेद ज्ञान गायत्री के हैं ओम प्राण प्राणों में जब ओम समाए मानव जग में फिर ना आए. ओके, सो प्राणों में ओम समाने का क्या मतलब? प्राणों में भगवान ही भगवान. ओम का मतलब भगवान है ना. एंड प्राण एंड मन दे गो हैंड इन हैंड. सो दैट्स व्हाई रेस्ट ऑफ द मंत्रस यू विल सी इन दिस बुक स्पेशली इन द बिगिनिंग द मन के ऊपर मंत्र. सो विल एंड अवर क्लास टुडे विद मंत्र नंबर 2. सो लेट्स एंड जस्ट लाइक एनी अदर क्लास यू आर encouraged to ask questions whenever you don't understand. But since we are doing it on online classes, so hold your questions towards the end. And one person at a time, otherwise there's too much noise and nobody can hear anything. Okay, so you can always raise hand, either Jyoti will unmute you or you can unmute yourself, but only one person at a time, please. Okay, so we started this great Purana. Because it's called a Mahapuran, Great Puran. And you should all know there are 18 Purans. And out of those 18, this Bhagavad Puran is called the Mahapuran. Okay? And we are doing this class in Hindi. So I'll read the Hindi translation of this. Original is written in Sanskrit. Then there are translations of Hindi, translations in English also. And I'm sure translations in other languages too. But we have chosen to read this great scripture in Hindi. Okay. So we are on the Tisra Adhyaya,
भगवान के अवतारों का वर्णन. एंड लेट मी जस्ट गो ओवर द समरी ऑफ लास्ट वीक. आई टोल्ड यू दैट दिस स्क्रिप्चर इज डेफिनेटली रिटन बाय ऋषि व्यास, बट देन इट वॉज रिसाइटेड बाय शुकदेव जी टू परीक्षित इन 7 days सिटिंग एट द बैंक्स ऑफ गंगा. शुकदेव जी, शुकदेव जी इज व्यास जी's son. Okay, he's a young boy. But then there's another story which is like a story between a story between a story. So you will see the names as Sut ji and Shaunak ji. So Sut ji is Shukdev ji's disciple. So he learnt it also from Shukdev ji. And then Shaunak, Rishi Shaunak and his disciples, they come to Sut ji. They ask him, they say, please tell us that Bhagavad Purana which you heard from Shukdev ji. So that's why these names, sometimes these names sound familiar, like similar sounding. They all start with S. We just get a little confused. So that's why it's good to write them down. So over here, in the third chapter, Sut ji कहते हैं. So Sut ji किसको कह रहे हैं? Shaunak ji को and baki disciples को. Because this was the question asked by Shaunak and some other rishis. भगवान के अवतारों का वर्णन. सृष्टि के आदि में भगवान ने लोकों के निर्माण की इच्छा की. इच्छा होते ही उन्होंने महत्तत्व आदि से निष्पन्न पुरुष रूप ग्रहण किया. उसमें 10 इंद्रियां, 1 मन और 5 भूत, ये 16 कलाएं थी. कलाएं मीन्स द पावर्स. सो 10 इंद्रियां, 10 इंद्रियां मीन्स 5 ज्ञान इंद्रियां, 5 कर्म इंद्रियां, 1 मन और 5 भूत. 5 भूत कौन से हैं? पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश. सो 10 एंड 1 मन 11 एंड 5 भूत 16. ये 16 कलाएं थी. सो द होल मैनिफेस्टेड वर्ल्ड इज मेड अप ऑफ दिस 16. उन्होंने कारण जल में शयन करते हुए जब योग निद्रा का विस्तार किया, तब उनके नाभि सरोवर में से एक कमल प्रकट हुआ. उस कमल से प्रजापतियों के अधिपति ब्रह्मा जी उत्पन्न हुए. भगवान के उस विराट रूप के अंग प्रत्यंग में ही समस्त लोकों की कल्पना की गई है. वह भगवान का विशुद्ध सत्व में श्रेष्ठ रूप है. योगी लोग दिव्य दृष्टि से भगवान के उस रूप का दर्शन करते हैं. भगवान का वह रूप हजारों पैर, जांघे, भुजाएं और मुखों के कारण अत्यंत विलक्षण है. उसके सहस्रों सिर, हजारों खान, हजारों आंखें और हजारों नासिकाएं हैं. हजारों मुकुट, वस्त्र और कुंडल आदि भी आभूषणों से वह उल्लसित रहता है. भगवान का यही पुरुष रूप जिसे नारायण कहते हैं, अनेक अवतारों का अक्षय कोश है. यू रिमेंबर इन भगवद गीता आल्सो अर्जुन व्हेन ही वांटेड टू हैव द विजन ऑफ गॉड, दिस इज व्हाट ही सॉ. इसी से सारे अवतार प्रकट होते हैं. इस रूप के छोटे से छोटे अंश से देवता, पशु पक्षी और मनुष्य आदि योनियों की सृष्टि होती है. सो एवरीथिंग कम्स आउट ऑफ दिस स्वरूप. उन्हीं प्रभु ने पहले कुमार सर्ग में सनक, सनंदन, सनातन और सनत कुमार इन 4 ब्राह्मणों के रूप में अवतार ग्रहण करके अत्यंत कठिन अखंड ब्रह्मचर्य का पालन किया. सो तभी कहते हैं ये 4 ब्रह्मा के पुत्र मनस पुत्र, मन से पैदा हुए. दूसरी बार इस संसार के कल्याण के लिए समस्त यज्ञों के स्वामी उन भगवान ने ही रसातल में गई हुई पृथ्वी को निकाल लाने के लिए विचार से सूकर रूप ग्रहण किया. ऋषियों की सृष्टि में उन्होंने देव ऋषि नारद के रूप में 3रा अवतार ग्रहण किया और सात्वत तंत्र का, जिसे नारद 5 रात्र कहते हैं, उपदेश किया.
उसमें कर्मों के द्वारा किस प्रकार कर्म बंधन से मुक्ति मिलती है इसका वर्णन है। धर्म पत्नी मूर्ति के गर्भ से उन्होंने नर नारायण के रूप में चौथा अवतार ग्रहण किया। इस अवतार में उन्होंने ऋषि बनकर मन और इंद्रियों का सर्वथा संयम करके बड़ी कठिन तपस्या की। पांचवें अवतार में वे सिद्धों के स्वामी कपिल के रूप में प्रकट हुए और तत्वों का निर्णय करने वाले सांख्य शास्त्र का, जो समय के फेर से लुप्त हो गया था, आसुरी नामक ब्राह्मण को उपदेश किया। अनसुईया के वर मांगने पर छठे अवतार में वे अत्रि के संतान दत्तात्रेय हुए। इस अवतार में उन्होंने अलर्क एवं प्रहलाद आदि को ब्रह्म ज्ञान का उपदेश किया। सातवीं बार रुचि प्रजापति की अकूति नामक पत्नी से यज्ञ रूप में उन्होंने अवतार ग्रहण किया और अपने पुत्र याम आदि देवताओं के साथ स्वयंभु मनुवंत्र की रक्षा की। राजा नाभि की पत्नी मेरु देवी के गर्भ से ऋषभ देव के रूप में भगवान ने आठवां अवतार ग्रहण किया। इस रूप में उन्होंने परम हंसों का वह मार्ग, जो सभी आश्रमियों के लिए वंदनीय है, दिखाया। ऋषियों की प्रार्थना से नवी बार वे राजा पृथु के रूप में अवतीर्ण हुए। शौनक आदि ऋषियों, इस अवतार में उन्होंने पृथ्वी से समस्त औषधियों का दोहन किया था। इससे ये अवतार सबके लिए बड़ा ही कल्याणकारी हुआ। चाक्षुष मनवंत्र के अंत में जब सारी त्रिलोकी समुद्र में डूब रही थी, तब उन्होंने मत्स्य के रूप में दसवां अवतार ग्रहण किया और पृथ्वी रूपी नौका पर बैठकर अगले मनवंत्र के अधिपति वैश्वस्व मनु की रक्षा की। जिस समय देवता और दैत्य समुद्र मंथन कर रहे थे, उस समय ग्यारहवां अवतार धारण करके कच्छ रूप से भगवान ने मंदराचल को अपनी पीठ पर धारण किया। बारहवीं बार धन्वंतरी के रूप में अमृत लेकर समुद्र से प्रकट हुए और तेरहवीं बार मोहिनी रूप धारण करके दैत्यों को मोहित करते हुए देवताओं को अमृत पिलाया। चौदहवें अवतार में उन्होंने नरसिंह रूप धारण किया और अत्यंत बलवान दैत्य राज हिरण्यकश्यप की छाती अपने नखों से अनायास इस प्रकार फाड़ डाली, जैसे चटाई बनाने वाला सींक को चीर डालता है। पंद्रहवीं बार वामन का रूप धारण करके भगवान दैत्य राज बलि के यज्ञ में गए। वे चाहते तो थे त्रिलोकी का राज्य, पर मांगी उन्होंने केवल तीन पग पृथ्वी। सोलहवें परशुराम अवतार में जब उन्होंने देखा कि राजा लोग ब्राह्मणों के द्रोही हो गए हैं, तब क्रोधित होकर उन्होंने पृथ्वी को 21 बार क्षत्रियों से शून्य कर दिया। इसके बाद 17वें अवतार में सत्यवती के गर्भ से पराशर जी के द्वारा वे व्यास के रूप में अवतीर्ण हुए। उसी समय लोगों की समझ और धारणा शक्ति कम देखकर आपने वेद रूप वृक्ष की कई शाखाएं बना दी। 18वीं बार देवताओं का कार्य संपन्न करने की इच्छा से उन्होंने राजा के रूप में राम अवतार ग्रहण किया और सेतु बंधन, रावण वध आदि वीरता पूर्ण बहुत सी लीलाएं की। 19वें और 20वें अवतार में उन्होंने यदुवंश में बलवान बलराम और श्री कृष्ण के नाम से प्रकट होकर पृथ्वी का भार उतारा। उसके बाद कलयुग आ जाने पर मगध देश में देवताओं के द्वेषी दैत्यों को मोहित करने के लिए अजन के पुत्र रूप में आपका बुद्ध अवतार होगा। सो दिस वॉज रिटन बिफोर बुद्ध, महात्मा बुद्ध के। सो अजन के पुत्र पुरुष पुत्र रूप में आपका बुद्ध अवतार होगा। इसके भी बहुत पीछे जब कलयुग का अंत समीप होगा और राजा लोग प्रायः लुटेरे हो जाएंगे, तब जगत के रक्षक भगवान विष्णु यश नामक ब्राह्मण के घर कलिक रूप में अवतीर्ण होंगे। शौनक आदि ऋषि जैसे अगाध सरोवर से हजारों छोटे छोटे नाले निकलते हैं, वैसे ही सत्व निधि भगवान श्री हरि के असंख्य अवतार हुआ करते हैं। ऋषि, मनु देवता, प्रजापति, मनुपुत्र,
और जितने भी महान शक्तिशाली हैं वे सबके सब भगवान के ही अंश हैं। ये सब अवतार भी भगवान के अंश अवतार अथवा कला अवतार हैं, परंतु भगवान श्री कृष्ण तो स्वयं भगवान अवतारी ही हैं। जब लोग दैत्यों के अत्याचार से व्याकुल हो उठते हैं तब युग युग में अनेक रूप धारण करके भगवान उनकी रक्षा करते हैं। भगवान के दिव्य जन्मों की ये कथा अत्यंत गोपनीय रहस्यमयी है। जो मनुष्य एकाग्र चित से नियम पूर्वक सायंकाल और प्रातः काल प्रेम से इसका पाठ करता है वह सब दुखों से छूट जाता है। प्राकृत स्वरूप रहित चिन्मय भगवान का जो ये स्थूल जगदाकार रूप है ये उनकी माया के महत्त्वादि गुणों से भगवान में ही कल्पित है। जैसे बादल वायु के आश्रय रहते हैं और धूसरपना धूल में होता है, परंतु अल्प बुद्धि मनुष्य बादलों का आकाश में और धूसरपने का वायु में आरोप करते हैं, वैसे ही अविवेकी पुरुष सबके साक्षी आत्मा में स्थूल दृश्य रूप जगत का आरोप करते हैं। इस स्थूल रूप से परे भगवान का एक सूक्ष्म अव्यक्त रूप है जो ना तो स्थूल की तरह आकार आदि गुणों वाला है और ना देखने सुनने में ही आ सकता है, वही सूक्ष्म शरीर है। आत्मा का आरोप या प्रवेश होने से यही जीव कहलाता है और इसी का बार बार जन्म होता है। उपयुक्त सूक्ष्म और स्थूल शरीर अविद्या से ही आत्मा में आरोपित होते हैं। See, avidya, the ignorance. So when we forget our real nature, that we are the Atma, then that is sthul, suksham, then sthul. जिस अवस्था में आत्म स्वरूप के ज्ञान से ये आरोप दूर हो जाता है उसी समय ब्रह्म का साक्षात्कार होता है। तत्व ज्ञानी लोग जानते हैं कि जिस समय ये बुद्धि रूपा परमेश्वर की माया निवृत्त हो जाती है उस समय जीव परम अनंत में हो जाता है और अपनी स्वरूप महिमा में प्रतिष्ठित होता है। वास्तव में जिनके जन्म नहीं है और कर्म भी नहीं है उन हृदयेश्वर भगवान के अप्राकृत जन्म और कर्मों का तत्वज्ञानी लोग इसी प्रकार वर्णन करते हैं, क्योंकि उनके जन्म और कर्म वेदों के अत्यंत गोपनीय रहस्य हैं। भगवान की लीला अमोघ है। वे लीला से ही इस संसार का सृजन पालन और संहार करते हैं, किंतु इसमें आसक्त नहीं होते। प्राणियों के अंतःकरण में छिपे रहकर ज्ञान इंद्रिय और मन के नियंता के रूप में उनके विषयों को ग्रहण भी करते हैं, परंतु उनसे अलग रहते हैं। वे परम स्वतंत्र हैं। ये विषय कभी उन्हें लिप्त नहीं कर सकते। जैसे अनजान मनुष्य जादूगर अथवा नटके संकल्प और वचनों से की हुई करामात को नहीं समझ पाता, वैसे ही अपने संकल्प और वेदवाणी के द्वारा भगवान के प्रकट किए हुए इन नाना नाम और रूपों को तथा उनकी लीलाओं को कुबुद्धि जीव कुछ सी तर्क युक्तियों के द्वारा नहीं पहचान सकता। चक्रपाणि भगवान की शक्ति और पराक्रम अनंत है, उनकी कोई था नहीं पा सकता। वे सारे जगत के निर्माता होने पर भी उनसे उससे सर्वथा परे हैं। उनके स्वरूप को अथवा उनकी लीला के रहस्य को वही जान सकता है जो नित्य निरंतर निष्कपट भाव से उन चरण कमलों की दिव्य गंध का सेवन करता है, सेवा भाव से उनके चरणों का चिंतन करता है। शौनकादि ऋषियों, आप लोग बड़े ही सौभाग्यशाली तथा धन्य हैं जो इस जीवन में और विघ्न बाधाओं से भरे इस संसार में समस्त लोकों के स्वामी भगवान श्री कृष्ण से वह सर्वात्मक आत्मभाव ये अनिर्वचनीय अनन्य प्रेम करते हैं, जिससे फिर इस जन्म मरण रूप संसार के भयंकर चक्र में नहीं पड़ना होता। It's not the mind and intellect which can understand. It's only the love part, bhakti. भगवान वेद व्यास ने ये वेदों के समान भगवत चरित्र से परिपूर्ण भागवत नाम का पुराण बनाया है।
उन्होंने इस शलाकनीय कल्याणकारी और महान पुराण को लोगों के परम कल्याण के लिए अपने आत्मज्ञान शिरोमणि पुत्र को ग्रहण कराया। इसमें सारे वेद और इतिहासों का सार संग्रह किया है। शुकदेव जी ने राजा परीक्षित को यह सुनाया। उस समय वे परम ऋषियों से घिरे हुए अमर्ण अनशन का व्रत लेकर गंगा तट पर बैठे हुए थे। भगवान श्री कृष्ण जब धर्म ज्ञान आदि के साथ अपने परम धाम को पधार गए, तब इस कलयुग में जो लोग अज्ञान रूपी अंधकार से अंधे हो रहे हैं, उनके लिए ये पुराण रूपी सूर्य इस समय प्रकट हुआ है। शौनक आदि ऋषियों, जब महातेजस्वी श्री शुकदेव जी महाराज वहां इस पुराण की कथा कह रहे थे, तब मैं भी वहां बैठा था। वही मैंने उनकी कृपा पूर्ण अनुमति से इसका अध्ययन किया। मेरा जैसा अध्ययन है और मेरी बुद्धि ने जितना जिस प्रकार इसको ग्रहण किया है, उसी के अनुसार इसे मैं आप लोगों को सुनाऊंगा। सो अगेन, who's saying it? Remember, सूत जी is saying it. ये कहते हैं, मैंने शुकदेव जी से सुना, सो अध्ययन किया, सिर्फ सुन ही नहीं लिया। See, that's why we often talk about after studying, we are supposed to reflect upon it. Okay, so only then it gets absorbed. It's like an absorption inside, the full understanding. Okay, and then अवतारों की बातें सभी इसमें आ गई। कौन कौन से अवतार, कौन सुना रहा है? So now next chapter, if you have any question on this chapter somewhere, you can ask right now before we move into the next chapter. So chautha adhyay, Maharishi Vyas ka asantosh. So it's like a background. Why was it written by Rishi Vyas? Rishi Vyas, who's the avatar also? Jo bhi avatar mein unka naam aata hai. And he is feeling discontent. But discontent for what? See, often we feel discontent that we don't have enough material opulence. But avataron ka discontent is for something different. And that's what we'll see over here. Rishi Vyas. So another thing you should remember, Rishi Vyas ke maamap ka kya naam tha? That is given over here. I would like you to note it down. Because I'll be asking you from time to time. 24 अवतारों नाम भी, ऋषि व्यास के बेटे का नाम भी, ऋषि व्यास के मां बाप का नाम भी है इसमें, right? So just make a little notation, have a little journal. It's a good thing to do. It's a good exercise for the hands and good exercise for the eyes and the mind also. Okay? So व्यास जी कहते हैं, उस दीर्घकालीन सत्र में सम्मिलित हुए मुनियों में विद्या वयोवृद्ध कुलपति ऋग्वेदी शौनक जी ने सूत जी की पूर्व उक्त बात सुनकर उनकी प्रशंसा की और कहा। So he was a learned ऋषि, बट फिर भी अपने गुरु के पास उसके आश्रम में जाकर कहते हैं, मुझे और बताओ। See, in Kali Yuga, what we think, we have studied little bit, we think that we have become bigger than our Guru also. But this is what we learn, how to be humble also from these great scriptures. So, Shaunak ji, kya kehte hain? Sood ji se. Sood ji, aap vaktaon mein shreshth hain, tatha bade bhagyashali hain. जो कथा भगवान श्री शुकदेव जी ने कही थी, वही भगवान की पुण्यमयी कथा कृपा करके आप हमें सुनाइए। ये कथा किस युग में, किस स्थान पर और किस कारण से हुई थी? मुनिवर श्री कृष्ण द्वैपायन ने, सी दिस इज द ओरिजिनल नेम ऑफ ऋषि व्यास। व्यास इज ए पेन नेम। हिज नेम वाज श्री कृष्ण द्वैपायन। Remember this also, please. किसकी प्रेरणा से इस परम हंसों की संहिता का निर्माण किया था? See, एक हंस होते हैं, एक परम हंस होते हैं। They say that the hans can
differentiate between the water and milk. But Paramahansa can see the Paramatma in this Srishti. So unmanifest in the manifest, who can see is a Paramahansa. उनके पुत्र सुखदेव जी बड़े योगी समदर्शी भेदभाव रहित संसार निद्रा से जगे एवं निरंतर एकमात्र परमात्मा में ही स्थित रहते। संसार निद्रा क्या होती है? कहते हैं ना कि लिव अ लाइफ विद अ वेकफुल कॉन्शियसनेस, अदरवाइज क्या होता है, वी आर जस्ट लिविंग स्लीपिंगली। That's a sansar nidra. Ki ultimate goal we have forgotten. We are just awake towards something which is so temporary. वे छिपे रहने के कारण मूड से प्रतीत होते हैं। किनकी बात कर रहे हैं? सुखदेव जी की। छिपे रहते हैं, ज्यादा पब्लिक में नहीं आते, मूड से प्रतीत होते हैं। इतने लोग सोचते हैं इतने स्मार्ट नहीं है। व्यास जी जब सन्यास के लिए वन की ओर जाते हुए अपने पुत्र का पीछा कर रहे थे, उस समय जल में स्नान करने वाली स्त्रियों ने नंगे सुखदेव को देखकर तो वस्त्र धारण नहीं किया, परंतु वस्त्र पहने हुए व्यास जी को देखकर लज्जा से कपड़े पहन लिए। इस आश्चर्य को देखकर जब व्यास जी ने उन स्त्रियों से इसका कारण पूछा, तब उन्होंने उत्तर दिया कि आपकी दृष्टि में तो अभी स्त्री पुरुष का भेद बना हुआ है, परंतु आपके पुत्र की शुद्ध दृष्टि में यह भेद नहीं है। बिकॉज ऑल ही सीज इज जस्ट ए आत्मा, दैट्स व्हाई ही इज कॉल्ड ए परमहंस। कुरु जांगल देश में पहुंचकर हस्तिनापुर में वे पागल गूंगे तथा जड़ के समान विचरते होंगे। नगर वासियों ने उन्हें कैसे पहचाना? रिमेंबर दिस इज बीइंग गेस्ट बाय शौनक जी। पांडव नंदन राज ऋषि परीक्षित का इन मौनी सुखदेव जी के साथ संवाद कैसे हुआ, जिसमें ये भागवत संहिता कही गई? महाभाग श्री सुखदेव जी तो गृहस्थों के घरों को तीर्थ स्वरूप बना देने के लिए उतनी ही देर उनके दरवाजे पर रहते हैं जितनी देर में एक गाय दुही जाती है। सूत जी, हमने सुना है कि अभिमन्यु नंदन परीक्षित भगवान के बड़े प्रेमी भगत थे। एंड हु इज अभिमन्यु? अर्जुन का बेटा। एंड हु इज परीक्षित? अभिमन्यु का बेटा। यू रिमेंबर व्हेन अभिमन्यु गॉट किल्ड इन दैट महाभारत वार, हिज वाइफ वाज नेम्ड, एंड लॉर्ड कृष्ण सेव्ड परीक्षित व्हाइल ही वाज इन द वूम ऑफ हिज मदर। ओके, that's why they say when Parikshit was born, he started looking around. What was he looking as a baby? Because usko bhagwan ke darshan apni maa ke pet mein hue, so he was looking for the same Lord Krishna outside also. Itne pahunche hue yogi. सुसूत जी, हमने सुना है कि अभिमन्यु नंद परीक्षित भगवान के बड़े प्रेमी भगत थे। उनके अत्यंत आश्चर्यमय जन्म और कर्मों का भी वर्णन कीजिए। वे तो पांडव वंश के गौरव बढ़ाने वाले सम्राट थे। वे भला किस कारण से साम्राज्य लक्ष्मी का परित्याग करके गंगा तट पर मृत्यु पर्यंत अनशन का व्रत लेकर बैठते? अनशन दैट मीन्स नो वाटर इधर, नो फूड, नो वाटर। शत्रुगण अपने भले के लिए बहुत सा धन लाकर उनके चरण रखने की चौकी को नमस्कार करते थे। वे एक वीर युवक थे। उन्होंने उस दुर्तज्जे लक्ष्मी को अपने प्राणों के साथ भला क्यों त्याग देने की इच्छा की? जिन लोगों का जीवन भगवान के आश्रित है, वे तो संसार के परम कल्याण, अभ्युदय और समृद्धि के लिए ही जीवन धारण करते हैं। उसमें उनका अपना कोई स्वार्थ नहीं होता। उनका शरीर तो दूसरों के हित के लिए था, उन्होंने विरक्त होकर उसका परित्याग क्यों किया? वेदवाणी को छोड़कर अत्यंत
अन्य समस्त शास्त्रों के आप पारदर्शी विद्वान हैं सूत जी, इसलिए इस समय जो कुछ हमने आपसे पूछा है वह सब कृपा करके हमें कहिए। सो देयर लॉट ऑफ क्वेश्चंस आर बीइंग एस्क्ड टू इलेबोरेट। सो सूत जी क्या कहते हैं, इस वर्तमान चतुर्युगी के तीसरे युग द्वापर में, तीसरा युग, पहला क्या होता है सतयुग, देन त्रेता युग, देन द्वापर युग, चौथा युग कलयुग, सो तीसरे युग। सो इस वर्तमान चतुर्युगी के तीसरे युग, सो वर्तमान चतुर्युगी क्यों, क्योंकि दिस चतुर्युगी कीप ऑन गोइंग, सो आफ्टर कलयुग व्हाट विल कम, सतयुग अगेन, सो दिस जस्ट साइकिल कंटिन्यूज। सो इस वर्तमान चतुर्युगी के तीसरे युग द्वापर में महर्षि पराशर के द्वारा वसु कन्या सत्यवती के गर्भ से भगवान के कला अवतार योगी राज व्यास जी का जन्म हुआ। एक दिन वे सूर्य उदय के समय सरस्वती के पवित्र जल में स्नान आदि करके एकांत पवित्र स्थान पर बैठे हुए थे। महर्षि भूत और भविष्य को जानते थे, सो त्रिकाल दृष्टा ऋषि थे, तभी उनको अवतार भी कहा गया ना, त्रिकाल दृष्टा। उनकी दृष्टि अचूक थी, उन्होंने देखा कि जिसको लोग जान नहीं पाते ऐसे समय के फेर से प्रत्येक युग में धर्म संकरता और उसके प्रभाव से भौतिक वस्तुओं की भी शक्ति का हनास होता रहता है, संसार के लोग श्रद्धाहीन और शक्तिहीन हो जाते हैं। श्रद्धाहीन मीन्स दे लूज फेथ इन गॉड, शक्तिहीन, whether it's a physical shakti, I mean, we see that physical power in the previous yugas was a lot more, and mental shakti also, and one of the mental shakti is the memory, and we know that how the memory becomes weakened and weakened. Unki buddhi kartavya ka theek theek nirnay nahi kar pati, kartavya means my duty, don't we often get confused what should we do and what should we not do. और आयु भी कम हो जाती है। लोगों की इस भाग्यहीनता को देखकर उन मुनीश्वर ने अपनी दिव्य दृष्टि से समस्त वर्णों और आश्रमों का हित कैसे हो इस पर विचार किया। समस्त वर्ण मीन्स ऑल द डिफरेंट वर्ण, द एप्टीट्यूड्स ऑफ पीपल एंड आश्रम, डिफरेंट स्टेजेस ऑफ लाइफ। उन्होंने सोचा कि वेद उक्त चातुर्होत्र कर्म लोगों का हृदय शुद्ध करने वाला है। चातुर्होत्र मींस देयर आर फोर पीपल सिटिंग इन ए हवन एंड दोज आर द होता अधर्व्यु उद्गाता एट ब्रह्मा, दोज आर द नेम्स ऑफ द फोर पीपल हु सिट इन ए हवन ट्रेडिशनली अकॉर्डिंग टू द यजुर्वेद। इस दृष्टि से यज्ञों का विस्तार करने के लिए उन्होंने एक ही वेद के चार विभाग कर दिए। So that's why he divided the Ved mantras, or some people say he compiled it into the different books. So he did not write the Ved mantras; they were there, but he just put them into four different books. व्यास जी के द्वारा ऋग, यजु, साम और अथर्व इन चार वेदों का उद्धार पृथक कर्ण हुआ। इतिहास और पुराणों को पांचवा वेद कहा जाता है। उनमें से ऋग्वेद के पहल सामगान के विद्वान जैमिनी एवं यजुर्वेद के एकमात्र सत्रात्तक वैश्यम्पायन हुए। अथर्व वेद में प्रवीण हुए दरुण नंदन सुमंतु मुनि। इतिहास और पुराणों के सत्रात्तक मेरे पिता रोम हर्षन थे। सो रोम हर्षन किसके पिता ना, रिमेम्बर सूत जी के वो बोल रहे हैं। सो रोम हर्षन, ऋषि रोम हर्षन हैज ए बिग नेम इन अवर स्क्रिप्चर्स टू। इन पूर्वोक्त ऋषियों ने अपनी अपनी शाखा को और भी अनेक भागों में विभक्त कर दिया। इस प्रकार शिष्य, प्रशिष्य और उनके शिष्यों द्वारा वेदों की बहुत सी शाखाएं बन गई। दैट्स व्हाई दे से दैट The literature which we have as Hindus, kalo, ya
the Aryan scholar is like a library of the literature. It's not just one book, library, books after books, because all these great personalities, they just kept on writing for us. इसलिए कहते हैं कि this is one of the debt we have to pay. इस debt को क्या कहते हैं? See, debt in Hindi इसको कहते हैं ऋण. So Rishi ऋण. So when we study something like this and try to bring these qualities in our life, we are trying to pay back that debt. हम समझ वाले पुरुषों पर कृपा करके भगवान वेद व्यास ने इसलिए ऐसा विभाग कर दिया कि जिन लोगों को स्मरण शक्ति नहीं है या कम है वे भी वेदों को धारण कर सकते हैं. सो ही डिड अ फेवर टू पीपल लाइक अस. कलयुग की स्त्री शूद्र और पतित द्विजाति तीनों ही वेद श्रवण के अधिकारी नहीं हैं, इसलिए वे कल्याणकारी शास्त्रोक्त कर्मों के आचरण में भूल कर बैठते हैं. अब इसके द्वारा उनका भी कल्याण हो जाए ये सोचकर महामुनि व्यास जी ने बड़ी कृपा करके महाभारत इतिहास की रचना की. शौनक आदि ऋषियों, यद्यपि व्यास जी इस प्रकार अपनी पूरी शक्ति से सदा सर्वदा प्राणियों के कल्याण में ही लगे रहे, तथापि उनके हृदय को संतोष नहीं हुआ, उनका मन कुछ खिन्न सा हो गया. सरस्वती नदी के पवित्र तट पर एकांत में बैठकर धर्मवेत्ता व्यास जी मन ही मन विचार करते हुए इस प्रकार कहने लगे. सो व्यास जी क्या कहते हैं, मैंने निष्कपट भाव से ब्रह्मचर्य आदि व्रतों का पालन करते हुए वेद गुरुजन और अग्नियों का सम्मान किया है और उनकी आज्ञा का पालन किया है. महाभारत की रचना के बहाने मैंने वेद के अर्थ खोल दिया है, जिससे स्त्री शूद्र आदि भी अपने अपने धर्म कर्म का ज्ञान प्राप्त कर लेते हैं. यद्यपि मैं ब्रह्म तेज से संपन्न एवं समर्थ हूं, तथापि मेरा हृदय कुछ अपूर्ण काम सा जान पड़ता है. अवश्य ही अब तक मैंने भगवान को प्राप्त कराने वाले धर्मों का प्राय निरूपण नहीं किया है. वे ही धर्म परमहंसों को प्रिय है और वे ही भगवान को भी प्रिय है. हो ना हो, मेरी अपूर्णता का यही कारण है. श्री कृष्ण द्वापायन व्यास इस प्रकार अपने को अपूर्ण सा मानकर जब खिन्न हो रहे थे, उसी समय पूर्व उक्त आश्रम पर देव ऋषि नारद जी आ पहुंचे. उन्हें आया देख व्यास जी तुरंत खड़े हो गए. उन्होंने देवताओं के द्वारा सम्मानित देव ऋषि नारद जी की पूजा विधि पूर्वक पूजा की. So this is the end of the fourth chapter. So that's how this got started. So anybody, any question, comment? Let's see if we have time for that. Harsh ji. Hello. ये जो हाँ जी, तो ये जो राजा थे परीक्षित, ये जब इनका मतलब डेथ होने वाली थी within 7 days, so कलयुग had already been established, है ना? और ये सूत जी और हाँ जी, कलयुग तभी आने वाला था. कलयुग इनके सर पे वो मुकुट पे आ गया था ना ऑलरेडी, क्योंकि तो ही तो इनको श्राप मिला था, है ना? मतलब एस्टैब्लिश नहीं हुआ था, एस्टैब्लिश नहीं हुआ था, जैसे युग है वैसे एस्टैब्लिश नहीं हुआ था, पर आ गया था, है ना? एग्जैक्टली, जैसे होता है ना, दिन पूरी तरह से दिन होने से पहले, हाँ, मतलब ट्वाइलाइट टाइप, थोड़ा कहते हैं ना डॉन एंड डस्क टाइम, हाँ जी, थोड़ा इन बिटवीन टाइम होता है ना, वैसे ही कलयुग एंड द्वापर के बीच का टाइम था वो, थोड़ा सा कलयुग आने वाला था. तो फिर ये जब राजा परीक्षित की डेथ हो गई, फिर देन कलयुग वाज फ्री टू कम आउट फ्रॉम द फोर प्लेसेस ही वाज गिवन, है ना? तो उसका मतलब उस टाइम फिर एज सून एज ही डाइड विद इन 7 days, तो फिर कलयुग हो गया. फिर इनका क्या हुआ, सूत जी का और शुक जी का? मतलब शुन्त भी प्रेजेंट ड्यूरिंग कलयुग के शुरू में, फॉर एट लीस्ट इनकी तो एज इतनी लंबी होती थी. या दे वर देयर बट दे जस्ट लिव्ड इन द जंगल्स मेनली. ओके, सो जैसे होता है, नो मैटर कोई भी युग हो, ये कि गुड पर्सनालिटीज आर नॉट देयर.
कम हो जाती हैं, पर होती हैं तो हैं। जैसे अब हम कलयुग में हैं, तो दैट डजंट मीन कि पूरी तरह से तामसिकता है। डेफिनेटली मोर राजसिकता, पर यू विल डेफिनेटली सी सम सात्विकता टू। सो ये जो पर्सनैलिटीज थी, दे जस्ट वेंट इन टू द जंगल्स एंड रोट द स्क्रिप्चर्स, शांति से बैठकर अपना ध्यान लगाते रहे, बिकॉज दे आर बियॉन्ड द ह्यूमन फॉर्म। सो कहते हैं जब तक ह्यूमन फॉर्म में है, जब जन कल्याण के लिए कुछ नहीं चाहते हैं। मतलब व्हाट इज सैड थिंग कि कलयुग में कोई नहीं इनको मिला। आई मीन कलयुग में से ड्यूरिंग दैट टाइम कोई भी ग्रेट ऋषि नहीं हुआ ना जो इनको मिलता और गेट सम सेंस नॉलेज फ्रॉम देम डायरेक्टली, जैसे वो शिष्य गुरु का बता रहे हैं ना। यहाँ पर नहीं होता रहा ना, क्योंकि जैसे अब जब शौनक आदि ऋषि जाते हैं सूर्य जी के पास, वो कलयुग ही होगा ना, क्योंकि बाद में जाते हैं ना उनके पास, तब तक तो परीक्षित जा चुके थे। हिमालय में भी ऋषि लोग बैठे हैं, योगी लोग बैठे हैं, अपनी तपस्या कर रहे हैं। दे आर जस्ट डूइंग व्हाट दे थिंक इज राइट टू डू, दे डोंट इंटरफियर, क्योंकि जो आत्माएं हैं दे आर मोर कलयुगी आत्माएं। गॉड और गॉडली पीपल दे नेवर इंटरफियर अननेसेसरीली, दे जस्ट डू देयर ओन। जहां हैं वो भगवान के साथ जुड़े हुए हैं, जिस हाल में भी हैं भगवान के साथ जुड़े हुए हैं। राज बिट्टल हैज अ क्वेश्चन। यस राज, तो ये चैप्टर फोर्थ चैप्टर के एंड में उन्होंने लिखा है, स्त्री शूद्र और पतित द्विजाति तीनों ही वेद श्रवण के अधिकारी नहीं हैं। हाँ, क्योंकि वेदों में इफ यू लुक एट डिटेल में देखोगे ना, देयर लॉट ऑफ कंडीशंस पुट इन देयर, कौन ये वेद मंत्र बोल सकता है, तुम इस जाति के हो गए, इस जेंडर के हो, तब ये कर सकते हो। टू मेनी कंडीशंस, स्पेशली इन द यजुर्वेद की जो कंडीशंस है ना। ओके, सो इसलिए सो उन्होंने कहा कि आई वांट टू सिंपलीफाई इट, एनीबॉडी कैन रीड इट, एनीबॉडी कैन गेट द बेनिफिट फ्रॉम इट, नो स्ट्रिक्ट कंडीशंस। बट देन दैट रियली रेजेस लॉट ऑफ क्वेश्चंस अबाउट दीज पीपल हु आर राइटिंग इट, that they are really not thinking at a higher level. Yeah, you'll always find in any class, even now, some people are at the higher level, some not. So some things were written over there, or some things were added in later on also, which even we think in Kali Yuga that was not right thing to do. Because even in Bhagavad Gita is more contemporary, where Krishna even says, forget about Vedas. Yeah, Bhagavad Gita is part of Mahabharata. That was written before Bhagavad Puran. Which one? Gita? Bhagavad was written later on. But when he says over here, ki ye istri shudra adi ke baare mein baat kar rahe hain, ye Vedon ke baare mein baat kar rahe hain. So that's why Bhagavan Krishna ne bhi isko condemn kiya. ये नहीं कि वेद मंत्रों को याद करते रहो, उन्होंने ये कहा कि किसने योर एक्शंस, वेद किसने लिखे, पर वेद किसने लिखे, वेद तो वेद मंत्रों को काउंटलेस ऋषि जो थे उन्होंने वेद मंत्र लिखे, काउंटलेस ऋषि। ये छोटी सी किताब में ही देखोगे सो मेनी डिफरेंट ऋषियों के नाम है इसमें। जो वेद तो ब्रह्मा जी के मुख से निकले थे ना, एंड देन दे द ऋषिज हर्ड देम एंड देन दे रोट देम, राइट? ऐसे नहीं है, बट देन लेटर ऑन देखो इस है ना कि उनको डिफरेंट गुरु हुए, गुरु के शिष्य हुए, देन गुरु के शिष्य ये चेंज करते रहे, पर्सनालिटीज केम इनटू
ultimately bringing them into the written form. They all were not at that highest caliber. आजकल भी तो होती है ना किताबें इतनी हैं, but that doesn't mean all the books we can really trust. What's written here? ये वर्ण की बात बार बार आती है कि जब लॉर्ड कृष्णा ने कहा हुआ है, और ये गीता तो इससे पहले लिखी गई है कि वर्ण इज ओनली ऑन द कैपेबिलिटी ऑफ द पर्सन, हिज क्वालिटीज, नॉट इज ना, तो फिर इसमें भी जाति क्यों लिखा है? जाति के See, according to the capability is the one, definitely. But when it becomes so strict, कि एक ब्राह्मण का पुत्र ही ब्राह्मण है, एक क्षत्रिय का पुत्र ही क्षत्रिय है, when it becomes so rigid, then it becomes a problem. Otherwise, वर्ण is like a vocations. In every society, we need different vocations. Right? Hrishi Manju Malhotra has a question. हाँ जी, thanks Hrishi. परीक्षित नेम, उसकी मीनिंग क्या है? परीक्षित, आई नो यू हैव टोल्ड अस आई थिंक इन द पास्ट, परीक्षित का मतलब है परीक्षा करने वाला. या ओके, एंड व्हाट डज दैट मीन? अपनी परीक्षा और इंक्विजिटिवनेस एंड थिंग्स लाइक. भगवान की परीक्षा कर रहा था ना, वो देख रहा था भगवान है कहाँ, क्योंकि उसने अंदर देखा, अंदर तो भगवान देख लिए थे. अच्छा. तो वाहन बाहर परीक्षण कर रहा है, he is looking for that God. Okay, thank you so much. He was just moving his head everywhere, looking around. Okay, thank you so much. Looking for God, which he saw inside his mother's womb. And the womb was of Uttara. Uttara was Abhimanyu's wife, yes. Right. Okay, thank you so much. Okay. I have a question. Okay, yes. You know something, I've heard Jati described as form. Say that again, Sujata. I didn't hear you. I've heard jati, the mm-hmm. concept of jati, described as form, F-O-R-M, form, various forms, or you know, instead of just classes. Jati word is basically a different race. That's a jati. Different. Different race. Okay. Different races. That's jati. Over here, we were talking about varna. Okay. Varna means different vocation according to your aptitude. Just like you're a doctor. That's your vocation. But that doesn't mean that your children are doctors too. But when we think that a doctor's children should be doctors and a priest's children should be priests, nothing else, so rigid. That is called a problem. That's like a rigidity. Okay, so vocation, all the vocations we need in a society. We need political people also, we need business people also, we need the service people also, we need the priests also, we need the warriors also, we need the policemen also. According to your own capability, you should be able to choose your profession. But when there's a rigidity, then there's a problem. So criticism is about the rigidity which came in a Hindu. So I have a question. Yes. Earlier you mentioned about doing our debt to Rishi. So Rishi, yes. Rin. How can you explain a little more on that as to how we can implement that into our lives? Or how we go about doing that? Yeah, first of all, just remember there are three rins, three debts. Mm-hmm. Mm-hmm. The very first debt we have is called Pitririn. Pitririn, yeah. Because this body has been given to us by our parents.
So time comes when we are supposed to the seva, maa baap ki seva jisko kehte hain, pitri re. Okay, it could be any which way, whatever parents want, do that. Pitri re. Then comes the devrin. Its body is made up of these five elements. Those are the devatas. Throughout our life, we are supposed to take care of them. Don't pollute them. See the divinity in them. Bar, we study this, right? Prithvi, Jal, Agni, Vayu, Akash, Panch Devata. Don't pollute. So that's a devrin. Rishis, when we study the Rishikrit Granth. ऋषियों ने ये जो ग्रंथ लिखे हैं, जैसे हम भागवत पुराण पढ़ते हैं, अश्वकर गीता पढ़ते हैं, रामायण पढ़ते हैं. सो व्हेन वी स्टडी एंड देन डोंट जस्ट लीव एट द लेवल ऑफ स्टडी अलोन. देयर आर थ्री पार्ट्स टू इट. श्रवण, मनन, निधि, ध्यासन. पहले पढ़ो या सुनो, फिर उसके बाद मनन करो, रिफ्लेक्ट अपॉन इट. See, Muni word has come from there. जो मनन शील होता है, जो पढ़ता ही नहीं वो मनन क्या करेगा? And then निधि ध्यासन means उसके ऊपर चलो, उसके ऊपर. जैसे पढ़ा कि सच बोलना चाहिए, सत्यम वद, right? सच बोलो. उसके बाद सोचा कि yeah, do I really, am I truthful? Is there a harmony between my words, actions, thoughts? Words or not? उसके बाद सोचा, फिर उसके बाद देखा कि चल रहे हैं कि नहीं चल रहे. So Rishi Rin, to answer your question, starts with the study, then reflecting, then practicing. These are the three levels. Thank you. Neerja has a question. कोई भी ऋषि कृत ग्रंथ चुन लो, मैंने कि सारी लाइब्रेरी पढ़ो. Because sometimes you cannot study everything, but definitely there should be a one favorite scripture of yours. Chahe ye Bhagavad Gita hai, ya Bhagavad Puran hai, ya Ramayan hai, ya koi aur scripture. So many of them. We have a choice. Par ek, kehte hai, ek granth, agar humne guru ke charno mein baith kar padh liya na, then you will have the clarity to study other things also. Okay, who had the question? Okay, thank you. Neerja. Yes, Neerja. हर्ष जी, आपने सारे अवतारों के नाम बताए. वामन अवतार किसको कहते हैं? वामन अवतार इज वो जो छोटा बच्चा कश्यप ऋषि का, जो एक वन ऑफ द आदित्यज आल्सो ड्वार्फ किड. यू रिमेम्बर व्हेन बलि, जो कल भी चैप्टर 10 में आया था. हाँ, चैप्टर 10 में भी आया था. भगवान कृष्ण ने कहा, लुक एट मी इन दैट वामन अवतार. क्योंकि वन ऑफ द आदित्य इज वामन अवतार. उन तभी तो आज भी इसमें आया ना कि वामन अवतार कुड हैव एस्ट फॉर द होल त्रिलोकी. एंड ही एस्ट फॉर थ्री स्टेप्स ऑफ भूमि फॉर हिज ओन यज्ञशाला. उन तीन स्टेप्स में ही टू एवरीथिंग. वरा अवतार. वरा अवतार इज व्हेन द पृथ्वी वाज ड्राउन्ड इन द वाटर. ओके ओके. वाटर इज वाटर, वाटर एवरीवेयर. सो उस वक्त वरा अवतार इन ए बोर शेप विद, दिखाते हैं ना, दो सींग से हैं, पानी में जाकर उस धरती को. और धरती को किसने डुबोया था? यू रिमेम्बर वो जो दो भाई, हिरण्यकश्यप एंड हिरणाक्ष. सो जो हिरणाक्ष था उसने डुबो दिया. वराह अवतार आए. सो उसको उसके साथ लड़ाई करके उसको मारा और पृथ्वी को ऊपर. और उसके बाद जब हिरण्यकश्यप को पता लगा कि मेरे भाई का संहार कर दिया विष्णु ने, ही बिकेम एन एनिमी ऑफ विष्णु. फिर उसके बाद उसके बेटा होता है प्रहलाद. प्रहलाद वजह प्रहलाद वूम में प्रहलाद को मारने की कोशिश की. एंड अल्टीमेटली जब
आमने सामने प्रहलाद ने उनको कहा कि मैं तो भगवान विष्णु सभी जगह देखता हूँ, कहते तेरे विष्णु कहाँ पर है, तू कहता सारी जगह तू देखता है, क्योंकि उसको मार नहीं सके, हाथी नहीं मार सके, अग्नि नहीं मार सकी, कुछ कोई उसको मार सके, उसको चट्टान से नीचे फेंकने की कोशिश की, भगवान ने उसको भी बचा दिया उसमें। तो कहते कहाँ तेरा विष्णु, सारी जगह मुझे सारी जगह नजर आता है। वो कहते इस खंभे में भी है, कहते हाँ खंभे में भी है, दिखा कहा, खंभे में नरसिंह अवतार आ गए। एंड दैट्स व्हाट नखूनों वाली जो बात है विद हिज ओन, क्योंकि वो हिरण्यकश्यप बड़ी तपस्या की हुई थी, बहुत ज्यादा तपस्या का फल क्या था, उसको वरदान मिला था, उसने कहा मुझे ना कोई मनुष्य मार सके, ना कोई प्राणी मार सके, ना मैं दिन में मरूं ना रात में मरूं, ना मैं बाहर मरूं ना मैं अंदर मरूं, अंदर मरूं घर के, घर के अंदर बाहर, घर के अंदर ना घर के बाहर, ना सुबह ना शाम। उसने सोचा आई एम कंप्लीटली कवर्ड, आई विल नेवर डाई। उसने अवतार, उसने अमर होने का अवतार वरदान मांगा था और वो उसको नहीं दिया गया, तो उसने इनडायरेक्टली ये ले लिया सारा कुछ। हाँ या उसने कहा मुझे ये दे दो वो दे दो, पर ऑन वन हैंड इतनी तपस्या की, ऑन द अदर हैंड ही वाज सच ए पेरेंट। तपस्या वो तपस्या होती है जिससे मन शुद्ध हो, वो तपस्या जिससे तुम आगे भला करो, पर व्हेन द तपस्या बिकम्स मेक्स यू एरोगेंट, देन तुम्हारा अंत में क्या हाल होगा। That's what these great scriptures shows. So tapasya is not bad. Tapasya is good. But sattvic tapasya. And Bhagavan Krishna Gita mein batate hain sattvic tapasya kya hoti hai. So we don't want to do a rajasic tapasya. Definitely non-tamasic tapasya. But sattvic tapasya. But tapasya karni hai. Tapasya wo jise man ki shuddhi ho. And man ki shuddhi is when we can see the same everywhere. When we can see God everywhere, when we can come up with something like this, so Rishi Vyas, इतना कुछ लिखने के बाद, इतनी तपस्या करने के बाद, still he wanted to do more for us. He must have seen a little flaw in the Vedas also. तभी ये स्त्री शूद्र पतित इसके बारे में कहा है. He wanted to have something which can be studied and can help each and everybody. So that's why he wrote this. So this is, instead of looking at it, Ved aise kyon the? They can't do anything about it. But be thankful to this Rishi who gave us something, wrote so much for us. So, अपने घर के काम करते हुए भी स्त्री क्या, स्त्रियों का मतलब कि घर के काम करने, इवन इन दिस एज हु डज मोस्ट ऑफ द वर्क इन द हाउस, हु गिव्स बर्थ टू द चिल्ड्रन, विमेन डू, विमेन हैव लॉट ऑफ रिस्पॉन्सिबिलिटी, व्हाइल डूइंग ऑल दोज रिस्पॉन्सिबिलिटीज स्टिल वी कैन स्टडी समथिंग लाइक दिस एंड प्योरिफाई अवर सेल्फ, सो वी शुड बी थैंकफुल। So he's the one that said it's okay for women and shudras to study. Exactly. They can study also. Gita mein bhi Rishi Vyas nahi likha na. Jo Shaili hai, the words are Rishi Vyas ke words hain Gita mein bhi. Because Mahabharat Rishi Vyas ne likhi, so Gita Rishi Vyas ne hi likhi hai. Bhagwan Krishna ke words hain, par likhe to Vyas ne hai na. कि अगर स्त्री वैश्य शूद्र अगर वो भी ऐसे कर्म करेंगे उनको भी मैं मिल जाऊंगा, जो वेदों ने कहा कि नहीं हो सकता, सर्टेन एक्ट्स सर्टेन कर्म स्त्रियां नहीं कर सकती, वो कहते नहीं कर सकते हो, भगवान का नाम ले सकते हो, भगवान की महिमा गा सकते हो, सो वी वुड लुक एट इट लाइक ए What a personality! Who wanted everybody? Because this is the ultimate truth. Genders are, they are changeable. इस जन्म में हम अगर females हैं और males हैं, that doesn't mean that
पहले ऐसे थे या आगे ऐसे रहेंगे? कर्मों के अनुसार ये जेंडर्स बदलते रहते हैं, फॉर्म्स बदलती रहती हैं, बट गोल डजंट चेंज. एंड दैट्स व्हाट आई रीड इन दीज बुक्स, दैट व्हाट ए कंपैशन दीज ऋषिज हैव फॉर अस. मेक सेंस एनीबडी एल्स? सो 11:33. So, yeah, any other question if you want to ask before we do the second month? Vyasji was Krishna's avatar. He was one of the avatars, yes. See, अवतार जब भी आते हैं, जैसे आज हमने पढ़ा ना, अवतार जब आते हैं वो भगवान का ही रूप होते हैं. ओके. And some of them are Puran avatar, some are Ansh avatar. So Vyasji was Ansh avatar? Ansh avatar. Avatar to avatar hi hai, par Ansh avatar. Okay? So it's just like he came, his job was to compile or categorize these Vedas and write all these books for us. That was his job. Every avatar, they just come with a certain purpose. जब उनका वो पर्पस खत्म हो जाता है, चले जाते हैं. बुद्ध अवतार का अपना पर्पस था. एवरी अवतार जस्ट ये कि उसके बाद कुछ ठीक हो जाता है. कृष्ण आया, कलयुग आया ना, उन्होंने उस वक्त को मारना था, राक्षस को मारना था. इंडिविजुअल लेवल हम कर्म करते हैं, एंड देन एट ए ग्रुप लेवल हम कर्म करते हैं. ग्रुप लेवल कर्मज आल्सो हम भोगते हैं, इंडिविजुअल लेवल कर्मज आल्सो हम भोगते हैं. भगवान आते हैं टू डू सम big task, they show us and then they go in the sense that personality goes. That doesn't mean bhagwan chale gaye. Bhagwan to hamesha hai yahan, but bhagwan never interferes. That is one of the philosophy, the full freedom to do the actions as we wish, but the consequence to the action is there too. Hum ye nahi keh sakte ki hum karm to aise karenge phal hame dusra mile. Phal will be according to the actions which we do. Could I ask Prem, do you have a... Yes, please. Yes. You know, Rishi Vyasji wrote Bhagavad Gita and the words were of Lord Krishna, right? Mm-hmm. Whose words are these of Puran Gita that we are reading? Who dictated these to Rishi Vyasji when he wrote that? That... he wrote according to what he learned from Narad ji. Okay. So his guru was Narad. I see. And who's Narad? Brahma's son. Okay. And if you could refresh again the time, what you explained to us about the four Vedas being assigned to different people or to write, so to speak. They were not assigned to different people. Mm-hmm. You're talking about what was mentioned in this today? Yes. In char vedo ka udhar hua. Itihas aur purano ko panchma ved kaha jata hai. Unme se rig ved ke pail, so rishi pail, sam gan ke vidwan jemne, एवं यजुर्वेद के एकमात्र स्त्रातक वैश्यम पायन हुए. So these are the rishis who studied those deeply. I see. So they were the scholars in that particular area. The scholars right now, like somebody studies Rishi Ashtavakra, that Sahita which we study, and they write it in their own understanding. So that's what these are, because you are familiar with this Rishi Pail, Rishi Jaimini, and Vaishampayan. I'm not familiar with Pail.
अथर्व वेद के में प्रवीण हुए दरुण नंदन सुमंतु. ओके, दरुण नंदन दैट मीन्स दरुण के फादर का नाम था, दरुण नंदन सुमंतु मुनि. सो सुमंतु मुनि, so these are not very popular names, only the Jaimini, Rishi Jaimini is popular, and Vaishampayan, Vaishampayan also. So these are the scholars, as you said. Yeah, that's how I would understand it. Okay, so anybody else? I like it that you are showing deep interest, want to learn. Terminology is difficult, but ultimately, why do we study something like this? एक तो अपनी हिस्ट्री पता लगती है, दूसरा इसमें से ज्ञान मिलता है, तीसरा भक्ति. भक्ति, okay? The असली जो रस है वो भक्ति का है. Okay, but ज्ञान भी चाहिए, क्योंकि ज्ञान, सिर्फ ज्ञान आ जाए तो आदमी एरोगेंट हो जाता है. कई बार भक्ति बिना ज्ञान के हो जाए तो वी बिकम फनेटिक आल्सो. सो देयर हैज टू बी ए प्रॉपर कॉम्बिनेशन ऑफ द ज्ञान आल्सो भक्ति आल्सो, एंड दैट्स व्हाई वी आर सपोज्ड टू स्टडी स्क्रिप्चर्स लाइक दिस. ओके, सो आई होप आई कुड आंसर योर क्वेश्चंस. आई डोंट क्लेम दैट आई नो एवरीथिंग, बट व्हाटएवर आई नो आई जस्ट लाइक टू शेयर इट विद यू. That's what I do. But I really appreciate that you are showing interest and a deep interest, and do make notes. Otherwise, what happens with all these names just goes over our head. Just make a little, jot it down. It's a good thing to write down. Okay, you never know. One day you'll be teaching to the next generation. Right? Because we are all teachers also. We are all students also. We wear multiple hats. Okay, so if you don't have any question, so we'll start with the panchma adhyay next time, and title of that is Bhagwan ke yash kirtan ki mahima aur dev rishi Narad ji ka purv charitra. Kyunki Narad ji wahan aate hain, isliye maine kaha Narad ji is the one who really told Rishi Vyas to write it. So we'll read that next time. Okay, so let's do the second mantra. This is Yajurved and Rishi Vishwamitra ne likha. Om yat jagrato duram udayati devam tadu suptasya tathaiv eti durangamam jyotisham jyotirekam tanme manah shiv sankalpamastu. Shiv term in the Vedas means auspicious. Auspicious. You can remember that. जैसे जागते मनुष्य का मन दूर दूर एवं तेज तेज भागता है, वैसे ही सोते हुए मनुष्य का मन भी दूर दूर भागता है. बॉडी सो रही होती है, मन पता नहीं कहां का कहां चला जाता है. राइट, मन सब इंद्रियों का अग्रणीय है. वह मन, वह मेरा मन अच्छे विचारों से भरा हो. सो तन्मे मनहा शिव संकल्प मस्तु मीन्स वह मेरा मन अच्छे विचारों से भरा हो. Don't we say, as the thoughts, so the mind, and so the man, right? Man or thoughts. So thoughts are what? Man. And jaise man honge, jaise vichar honge, vaisa hi manushya hoga. Sota hai jab jan kabhi, karta dev ikam, jante ho vai kaun hai, man hai uska naam, manushya ko vai chhod kar, जाए दूर के देश उठता जन जब जाग कर आकरता प्रवेश फिर भी करता काम वही चले न जन की पेश ना जाने कहां भाग गया जाता किस है देश हे प्रभु आप चित्त को देवे कुछ तो सीख शुभ और वे चल पड़े गहे न उल्टी लीक शिव संकल्प जीवन का आधार इस बिन जीवन जान निसार. So Jyoti, you asked about the Rishi Rin, and this is when we study something like this.
because this is a composition of, even though the mantras are from the Vedas, then the great Rishi of our time, our Sadhguru Devji compiled this for us. He wrote many, many books. More than 100 books. As a householder, taking care of the children, doing his professional job, loving his wife, taking care of her to the topmost level, still he compiled so much. And agar hum na padhein, hum na sochein kya likh kar gaye hamare liye, kyunki this is the language. Sanskrit we don't understand that much, but Hindi we can, especially this group of people, we can understand. It's such a simple Hindi, and the message just, it comes out automatically. We don't even have to use too much effort. It comes out. All we have to do is then walk on this path. Okay? So, jab hum ye bhi padhte hain, this is Rishirin. Aur khas karke aaj kal, we all have so much time. Vaise bhi in the third stage in life, most of us are in third stage in life, our full-time job should be study the scriptures. Full-time job. Jab humne second stage in life, when we were working for somebody, full-time job was to go out and earn money so that we can pay our bills. And full-time job was considered in America 8 hours a day back then. So now, in third stage in life, 8 hours a day. You can do 2 hours in the morning, 2 hours in the afternoon, 2 hours in the evening, 2 hours at night. 8 hours a day we can study. Only then it will be a full-time job. So we should do that. I'm not saying that if you're not doing any, start doing 8 hours. Just start enjoying 1 hour. The more you enjoy, the more you will love to do. Then 8 hours, pata nahi lagega. 8 hours to come, I'm going to do 10 hours. Raat ko bhi soye hue neend nahi aayegi. Dil karega bas uth kar padhna shuru kar do. And I'm sure some of you are already doing it. From your questions, I can see that eagerness to learn. I was so happy yesterday. Tripathi, even though she's working still as a physician, but she called me. She said, I used to go to Arya Samaj and I wanted to learn the Vedas, the Upanishads. Nobody taught me. She says, I'm glad that I have found the ashram. She says, I want to study all the Vedas which have been written from you. I said, whatever I know, I'll definitely share it with you. I'm not a scholar, but I'm definitely a lover of these rishis, those. So I'll share it. So it's nice to see that there's a enthusiasm, there's an understanding in all of you. Keep it up. Okay, let's meditate. Mani, why don't you do that Om sound just for a couple of minutes? Not a very long today. Because already we have passed.